चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के स्क्रीनशॉट लेना है एंड मेरे इंस्टाग्राम पे मुझे डीएम करना है। Hey guys, what up everybody? It's Shubhanshu back in the vlog with another new video. So आज का वीडियो हेयर ड्रायर के ऊपर होने वाला है। मेरे पास दो हेयर ड्रायर थे, मैं उनमें से एक छोटा है एंड एक बड़ा है। तो मुझे ये वाला कंटेंट किसने बताया, मैंने जो पिछले वाला वीडियो डाला था हेयर कलर के ऊपर, उसमें से एक लड़के ने कमेंट किया, उसका नाम था अमन तंबड़कर, अगर रॉन्ग लिया तो सॉरी। तो उसने पूछा था कि चीप प्राइस में हेयर ड्रायर किधर मिलेगा, वीडियो बनाओ ना। मैं वीडियो के साथ आ चुका हूँ, उसको शाउट आउट जाता है अमन तंबड़कर को। एंड आप में से जो कोई भी गिव अवे का वेट कर रहा था, वो गिव अवे का मैं बताने वाला हूँ गिव अवे क्या है। लास्ट में तो वीडियो लास्ट तक देखना, स्किप मत करना। बोर हुआ तो स्किप कर देना, कोई प्रॉब्लम नहीं, लेकिन अगर देखना है तो मुझे आगे तक तो देखते रहना। गाइस, देयर आर टू टाइप्स ऑफ हेयर ड्रायर, एक छोटा होता है एंड एक बड़ा, जो मैं आगे बताने वाला हूँ। तो ये छोटा वाला हेयर ड्रायर है, ये है नोवा ब्रांड का। ये मैंने कुछ अमेज़न से परचेज किया था, आप लोग भी ले सकते हो। इसका क्या है, इसमें सिर्फ दो ऑप्शन आता है और ये सिर्फ हॉट एयर है। इसमें दो ऑप्शन है, स्लो और फास्ट। तो ये स्लो है जो बहुत कम देता है, ओके देता है, ये फास्ट है। तो इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप अगर लेना चाहते हो तो ये भी ले सकते हो, वाला भी हेयर ड्रायर ले सकते हो। इसमें सिर्फ एक प्रॉब्लम है कि सिर्फ हॉट एयर आता है इसमें एंड कोल्ड एयर आता नहीं है, ठंडा हवा नहीं आता है। चलेगा, मेरे पास दूसरा भी हेयर ड्रायर, तो दूसरा हेयर ड्रायर। गाइस, जो छोटा वाला हेयर ड्रायर है वो अमेज़न पे आप लोग को मिल जाएगा 200 रुपीज़ का। एंड ये जो नेक्स्ट हेयर ड्रायर मैं बताने वाला हूँ वो है चाओवा ब्रांड का। ये ब्रांड एक चाइना ब्रांड है, तो ये भी आप लोग को मिल सकता है सिर्फ 700 रुपीज़ में। हाँ, तो ये 700 रुपीज़ में मिलता है। एक्चुअली ये 1500 का था, तो सेल लगा था फ्लिपकार्ट पे या अमेज़न से, मुझे इतना याद नहीं। तो मैंने वहाँ से ये परचेज़ किया था, आप भी ले सकते हो। इसमें ये है बेस्ट क्वालिटी का, बहुत से यूट्यूबर लोग यूज़ करते हैं ये, तो मैंने उन लोग में से एक ही का देख के ये वाला लिया था। मैं भी सजेस्ट करता हूँ कि आप लोग भी ये वाला ले सकते हो, पैसा डालो, अच्छा मिलेगा, अच्छा यूज़ करो। एंड इसमें दो है, कोल्ड भी है एंड हॉट भी है। ये है, दिखा देता हूँ। ये इसका जो फर्स्ट वाला ऑप्शन है, जो थोड़ा का 1 नंबर का ऑप्शन है, ये जो छोटा वाला हेयर ड्रायर, जब छोटा वाले का फुल फास्ट करूँगा ना, तो इसका एक बटन में उससे ज़्यादा हवा देता है। एंड सेकंड में तो पूछो मत, कि ऐसा लगता है कि बाल ही उड़ के चले जाएगा। ये फुल फास्ट है, ये थोड़ा कम वाला है, ये थोड़ा कम वाला है एंड ये है फुल फास्ट वाला। आप लोग को पता होगा। एंड इसमें हीट के लिए भी है, और ये अगर एकदम नॉर्मल चाहिए आप लोगों को, कोल्ड एयर चाहिए, तो आप लोग इसको ऑफ कर सकते हो। एंड सिर्फ ड्राई एयर, सिर्फ ठंडा हवा आएगा इसमें से। अगर आप लोग को हेयर सेट करना रहेगा तो आप लोग को हीट प्रोटेक्शन की ज़रूरत होगी, वो लगा के आप लोग ये हीट वाला, क्योंकि ज़्यादा हीट भी बालों के लिए अच्छा होता नहीं है। लेट्स नाउ टॉक अबाउट, जिसके लिए आप लोग सब लोग वीडियो देखें। एंड गाइस, एक चीज़ और, ये जो हेयर ड्रायर लोग है चाओवा का, इसके साथ ये मिलेगा। इससे क्या होता है कि आप लोग बराबर वॉल्यूम आते हैं आप लोग के बालों को। तो मैं सजेस्ट कर रहा हूँ कि यही वाला हेयर ड्रायर लो, क्योंकि ये मेरा फेवरेट हो चुका है। ये कोई पेड प्रमोशन नहीं है, ये फ्री प्रमोशन है, दिल से बोल रहा हूँ। ये वाला बहुत अच्छा है, यूज़ करो एंड उसके बाद रिजल्ट बताना मुझे कैसा। तो अब आते हैं गिव अवे के ऊपर। बहुत से लोग मुझे बोल रहे थे डीएम करके इंस्टाग्राम पे कि भाई तूने जो गिव अवे बोला था 1000 सब्सक्राइबर की प्रॉमिस किया था सब लोगों, फिर गिव अवे रखिएगा। गिव अवे ये है कि जो छोटा वाला हेयर ड्रायर है मेरे काम का नहीं है, क्योंकि मैंने अब ये बड़ा वाला ले लिया। ये छोटा वाला मैं गिव अवे कर दूँ। नोवा का जो है मेरे पास हेयर ड्रायर, ये मैं गिव अवे करने वाला हूँ। आपको ये गिव अवे में पार्टिसिपेट करना है तो आप लोगों को क्या करना होगा, मेरा इंस्टाग्राम का आईडी यहाँ पर आ रहा होगा, यहाँ पर मुझे जाके फॉलो करना है आप लोग को, मेरा चैनल सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन दबाना है। चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के स्क्रीनशॉट लेना है एंड मेरे इंस्टाग्राम पे मुझे डीएम करना है। बहुत हार्ड क्या। एंड आप लोग ने नोटिस किया होगा
कि मैंने कॉन्टैक्ट लेंस पहना हूँ। कैसा है, अच्छा लग रहा है? अगर इसका वीडियो आप लोगों ने नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन में बता दिया है मैंने कि ये लेंस कैसे लगाते एंड कौन सा कलर है। एक चीज़ और मैं ये बताना भूल गया कि मैं जो गिव अवे का रिजल्ट हो ना, मैं इंस्टाग्राम पे डालूंगा एंड वो रिजल्ट 1 वीक के बाद पता चलेगा। सो इंस्टाग्राम पे मैं अपने स्टोरी पे डालूंगा विनर का नाम, एंड जो किसी ने ज़्यादा फॉलो किया और ज़्यादा अपने फ्रेंड्स को बताया रहेगा, जितना लोग जितने दिन को टैग करेंगे वो विनर रहेगा। एंड ये गिव अवे ये नहीं था एक्चुअली, ये गिव अवे मैं कर देने वाला था, ये दिमाग में मेरे अचानक से आया। मैं सोचा मैं यूज़ नहीं करता तो इसका गिव अवे कर दो। गिव अवे के लिए एक चीज़ और है, और वो बहुत अच्छी चीज़ सबको पसंद आएगी। तो गिव अवे में नेक्स्ट वीडियो के 2-3 वीडियो के बाद फिर मैं रखने वाला हूँ। 2-3 वीडियो नहीं, 2000 सब्सक्राइबर हो जाएंगे, गिव अवे रखूंगा 2000 सब्सक्राइबर के बाद, एंड वो गिव अवे बहुत अच्छा होगा। तो जिस किसी को भी ये वीडियो अच्छा लगा, दिल भर के लाइक कर देना, शेयर कर देना, अपने दोस्त लोग को बता देना कि हाँ एक हमारा भाई भी यूट्यूबर है। सो मुझे सपोर्ट करो और चैनल सब्सक्राइब कर दो। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग माई वीडियो टिल एंड। आई होप नेक्स्ट वीडियो में आप लोग मुझे और सपोर्ट करोगे। टिल देन, बाय।